दोस्तों हम वाइट कलर से इसको सॉल्व करने जाएंगे। वाइट कलर से सॉल्व करने में प्लस बनाने का सबसे सिंपलेस्ट इजी तरीका आज मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों। इसके माध्यम से आप प्लस बहुत अच्छे से बना पाएंगे और इसी के माध्यम से हमारी फर्स्ट लेयर भी सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों प्लस बनाने के भी कुछ तरीके हैं कि इसको हम प्लस इस प्रकार से बनाएंगे कि इसका जो ये कलर होगा यहाँ पे ये इस कलर से मैच होना चाहिए एंड देन ये वाइट वाला ऊपर वाइट से मैच होगा और ये ऑरेंज ऑरेंज से मैच होना चाहिए। तो सभी कॉर्नर अपने जगह पे सेट होने चाहिए इसी प्रकार से, ताकि कि ये प्लस बनाना हमारा इजी रहे। तो प्लस बनाने के लिए हम वाइट से सॉल्व कर रहे हैं, इसीलिए वाइट में हम प्लस बनाएंगे दोस्तों। यही सबसे इजी मेथड होता है। तो इसके लिए मैं बता देता हूँ आपको। प्लस वाइट कलर से अगर आप सॉल्व कर रहे हैं तो वाइट कलर में प्लस बनाने के लिए इसके लिए आपको क्या करना होगा, वाइट को सबसे नीचे लेके जाना होगा और हम यहाँ पे प्लस बनाएंगे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये क्यों मैं बोल रहा हूँ कि अगर हम यहाँ पे अब यहाँ पे हमें प्लस बनाना है वाइट कलर से, तो वो देखते हैं दोस्तों। इधर नीचे अगर कोई मिडिल में वो आइकन मिलता है तो अब देखिएगा जैसे कि यहाँ पे ये आइकन है वाइट वाला और ये येलो है। अब इसको हम जस्ट वाइट में येलो में प्लस बनाएंगे तो यहाँ पे प्लस ये यहीं पे लगना चाहिए, बट ये से उल्टा हुआ है दोस्तों। तो इसके लिए हम इसको सीधा करने के लिए क्या करेंगे, हमें वाइट में प्लस बनाना है, इसीलिए इसको ये वाइट आइकन यहाँ पे आना चाहिए। तो इसको हम एक बार नीचे करेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, ये वाला स्टेप बहुत आपको काम आने वाला है अगर आपने अभी तक देखा नहीं है तो। ये देखिएगा आपको क्या करना है, इसको मिडिल में लेके आना है, ये आपका वाइट ऊपर आना चाहिए। तो इसको आप क्या करेंगे, ऊपर लाने के लिए एक बार इसको नीचे करेंगे, एक बार यहाँ पे कॉर्नर पकड़ के मिडिल लेयर को घुमाएंगे इस तरीके से। जब आपकी मिडिल लेयर घूम जाएगी तो आप इसको ऊपर कर देंगे, तो ये अपने यहाँ पे आ गया। अब हमें यहीं कहीं तीनों चारों जगह में वाइट लेके आना है। तो अब हम देखेंगे कहीं पे वाइट है क्या, ये एक वाइट यहाँ से हमें मिल गया घुमाने से ही। बाकी हम देखेंगे कि वाइट यहाँ पे, तो इसको ऊपर लेके जाएंगे। बट यहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम आ गई दोस्तों हमें कि ये यहाँ पे नीचे आ गया। तो इसको करने के लिए सिंपल सी स्टेप है दोस्तों, हमेशा ही हमें काम आएगी। इसको एक बार नीचे करेंगे, एक बार मिडिल लेयर को घुमाएंगे और एक बार इसको ऊपर करेंगे। तो आप देख सकते हैं वो पोजीशन इसकी चेंज हो जाती है। अब हमें यहाँ पे आइकन लेके आना है प्लस का, तो इस मिडिल में हमें मिल गया, हम सिंपल सा इसको यहाँ पे लेके आ गए। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कॉर्नर मैच होना बहुत कंपलसरी है दोस्तों, इसीलिए हम क्या करेंगे, जब हमारा प्लस बन जाता है ऊपर येलो के साथ में इस प्रकार से प्लस बनेगा, मिडिल वाले को छोड़िएगा क्योंकि हमें प्लस को बनाना कहाँ पे, एक्चुअल में हमें प्लस यहाँ पे बनाना है कॉर्नर के साथ में। तो ये देखिएगा हम क्या करेंगे, इसको प्लस सही जगह बनाने के लिए हम इस कलर को इससे मैच करेंगे। तो अब देखेंगे कोई एक रेड कलर का जरूर होगा। तो जैसे ही ये मैच हो जाए, ऊपर से वाइट आ जाए दोस्तों, हम इसको रोटेट कर देंगे जस्ट उल्टा, ठीक है। तो अब आप ऊपर देखेंगे तो आपको एक प्लस के आकार में ये बनने लगेगा धीरे धीरे अभी। तो ये देखिएगा रेड से रेड हमारा मैच हो गया है। अभी हम फिर बाकी बचे हुए कलर को भी ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो अब जैसे ग्रीन वाला लेके आएंगे, यहाँ पे ये ग्रीन वाला वाइट आ गया और इसको जस्ट ग्रीन वाले वाइट को हम लेके चलते हैं, उल्टा कर दिया। कुछ नहीं किया दोस्तों मैंने, ये जहाँ था येलो में इसको जस्ट उल्टा कर दिया। तो अब यहाँ पे देखेंगे ये प्लस का शेप लेने लग रहा है। ऐसे ही करके हम इस वाले, ये पहले से ही मैच है तो इसको घुमाने की ज़रूरत नहीं, इसको जस्ट उल्टा कर देंगे हम। ये इसको उल्टा कर दिया हमने। इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों, अभी एक ये ब्लू वाला बचा, तो इसको हम ब्लू वाले के पास लेके चलते हैं। ये ब्लू वाला ब्लू वाले से मैच हो गया, हम इसको जस्ट उल्टा कर देंगे इस वाली लेयर को। ये देखिएगा, तो अगर आप देखेंगे ऊपर करके तो आपको ये प्लस दिखेगा, ये हमारा प्लस बन गया। बस सबसे सिंपल सा इजी मेथड यही होता है दोस्तों प्लस बनाने का, कि ये हमारा प्लस बन गया।